फ्रेंड्स, मेरी आज की रेसिपी है चिकन नूडल सूप, जो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। इट्स अ ग्रेट कंफर्ट फूड फॉर कोल्ड एंड फ्लू। यूजुअली हम इसे स्टोर बॉट पैकेट से बनाते हैं, जिसमें बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स और सॉल्ट भी ज़्यादा रहता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इसकी सिंपल एंड ईजी होममेड रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले ली है 4 से 5 लहसुन की कलियां। इन्हें मैंने बारीक काट लिया है। प्याज आधा कप, एक मीडियम साइज का प्याज आप ले सकते हैं। और मैंने लिया है चाइनीज कैबेज, ये मैंने लगभग लिया है 1 कप। आधा कप मैंने लिया है गाजर, आधा कप मैंने लिया है मैरो यानी कि सब्जी कोसा, और आधा कप ही मैंने लिया है बॉइल्ड श्रेडेड चिकन। सब्जियां और चिकन आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। आप अपने पसंद की सब्जियां भी डाल सकते हैं और चिकन की क्वांटिटी चाहे तो बढ़ा भी सकते हैं। इसके अलावा हमें चाहिए 2 तेजपात, आधा टीस्पून मैंने लिया है गार्लिक पाउडर यानी कि लहसुन का पाउडर। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो फ्रेश लहसुन की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए। 1/4 टीस्पून मैंने लिया है थाइम यानी कि इटालियन हर्ब थाइम, 1/4 टीस्पून ऑरिगेनो, और 1/4 टीस्पून ही मैंने लिया है सफ़ेद मिर्च के पाउडर का। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप काली मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। नमक आप लेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। और नूडल्स में मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्पेगेटी का, आप चाहें तो दूसरे प्लेन नूडल्स का भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैं डालूंगी हैंडफुल। और उसके अलावा हमें चाहिए होगा ऑयल या फिर बटर कुकिंग के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थैंक यू सो मच टू ऑल द व्यूअर्स जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। जिन्होंने नहीं किया है वो अभी कर लें, सब्सक्राइब का बटन क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने ले लिया है लगभग 1 टेबलस्पून बटर। इसमें हम डालेंगे लहसुन, इसे हम सौते कर लेंगे। इसे हल्का सा सौते करने के बाद यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज। इसे भी हमें हल्का सा फ्राई करना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे गाजर, इसे भी हम सौते कर लेंगे। और डाल देंगे बाकी की सारी सब्जियां भी। मैंने डाल दिया है मैरो, और चाइनीज कैबेज, इन सभी को हमें थोड़ा सा सौते करना है। उसके बाद हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। आप चाहें तो फ्रेश चिकन का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ बॉइल्ड चिकन ले रही हूँ। अगर आप फ्रेश चिकन यूज़ कर रहे हैं तो लहसुन डालने के बाद, लहसुन और प्याज डालने के बाद चिकन डालें डायरेक्टली। उसे थोड़ा सा सौते करें, जब वो अच्छे से रंग बदल ले तब आप सारी सब्जियां डालें। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ 1 से 1.5 लीटर पानी। आप चाहें तो चिकन स्टॉक भी इसमें डाल सकते हैं। साथ ही साथ मैं इसमें डालने जा रही हूँ तेजपात, नमक और बाकी के सारे मसाले जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाए थे। ये सब हम अच्छे से ऐड कर लेंगे और इसे चला लेंगे हम अच्छे से। और इस सूप को अब हम बॉईल होने देंगे। तो आप देख सकते हैं सूप यहाँ बॉईल होने लगा है। अब हम इसमें डाल देंगे नूडल्स। नूडल्स का ध्यान रखें, आप बहुत ज़्यादा नूडल्स नहीं डालें, नहीं तो सूप का टेस्ट इतना नहीं आता है। आप 1 मुट्ठी भर नूडल्स डालें, वो एनफ होना चाहिए इस क्वांटिटी के लिए।
तो अब पैन हम कवर कर देंगे और इसे ढक के पकाएंगे धीमी आंच पे जब तक कि नूडल्स अच्छे से गल नहीं जाता। चेक कर लेते हैं इसे, नूडल बिल्कुल यहाँ अच्छे से गल चुका है, बहुत अच्छे से गल चुका है। अब हम फ्लेम स्विच ऑफ कर देंगे और इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया या सिलांट्रो, चाहे तो इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी डाल दें, इससे उसका टेस्ट और इनहेंस हो जाएगा। बस, इट्स एब्सोल्युटली रेडी। सो हेयर इट इज हॉट एंड डिलिशियस चिकन नूडल सूप। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो लाइक का बटन क्लिक कीजिए और डेफिनेटली शेयर कीजिए ये रेसिपी अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। आई विल सी यू अगेन विद अ न्यू रेसिपी। टिल देन keep watching more videos and don't forget to like, share and subscribe to our channel Husbands on Sundays. Bye bye.